ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف القرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. وقال الله تعالى أيضا: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. حاضرين جمعة، پردانشین خواتین اسلام، اللہ رب العزت نے سورہ قاف آیت نمبر 18 کے اندر فرمایا: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. انسان جو بھی بولتا ہے فرشتے اس کو لکھ لیتے ہیں. ما يلفظ من قول، جو بھی انسان بولتا ہے فرشتے اس کو لکھ لیتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے، کیا فرشتے ہر بات ہمارے لکھتے ہیں؟ جواب ہے نہیں. اس کی دلیل ہندوستان کے مشہور مفسر صدیق حسن خان رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر ہے فتح البیان، اس میں انہوں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کا قول نقل کیا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: انما یکتب الخیر والشر، فرشتے صرف وہی بات لکھتے ہیں جس کا تعلق اچھائی سے ہو، جس کا تعلق خیر سے ہو. یعنی کہ اچھی بات جو ہوتا ہے وہی فرشتے لکھتے ہیں، بری بات جو ہوتے ہیں وہی فرشتے لکھتے ہیں. اس کے علاوہ ایسی باتیں جس کا تعلق خیر و شر سے نہ ہو، ایسی باتیں فرشتے نہیں لکھتے. ایسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مثال دے کر فرماتے ہیں، جیسا کہ ہم کسی کو کہتے ہیں کہ اللہم اسقنی ما، اے تو مجھے پانی دے دے، اس کا تعلق نہ خیر سے ہے نہ شر سے ہے، اسے فرشتے نہیں لکھتے. یعنی کہ فرشتے صرف وہی بات لکھتے ہیں جس کا تعلق خیر سے ہو، جس کا تعلق اچھائی سے ہو. جس کا تعلق شر سے ہو، جو برائی، جو بری بات جو ہم کہتے ہیں، وہی فرشتے لکھتے ہیں. اس کے علاوہ جس کا تعلق خیر و شر سے نہ ہو وہ فرشتے نہیں لکھتے. اسی وجہ سے ہم جو بھی بولتے ہیں سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے. فشتو تولو، بعد میں بولو. اسی وجہ سے، یہی زبان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بندوں کو جہنم میں داخل کر دیتا ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 6477، ہمارے نبی نے فرمایا:
ان العبد لا يتكلم بكلمه ما يتبين بها, یعنی کہ ایسی بات کہہ دیتا ہے بغیر سوچے سمجھے, ایسے ہی منہ سے جو نکلتی ہے وہ کہہ دیتا ہے, انجام کیا ہوتا ہے, یذل بها فی النار, اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں داخل کر دیتے ہیں. یعنی کہ ہم جو بھی بات بولتے ہیں سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے. آج میرے خطبے کا جو عنوان ہے وہ یہ ہے کہ بعض ایسے الفاظ ہم کہہ دیتے ہیں جس کا تعلق قرآن و حدیث سے نہیں رہتا ہے, بعض ایسے الفاظ ہم بول دیتے ہیں جو کیا حقیقت میں بدعت ہوتا ہے. اسی وجہ سے انشاءاللہ کچھ مختصر آپ کے سامنے پوائنٹس رکھنے کی کوشش کروں گا. یعنی کہ اس خطبے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ایسی گفتگو, ایسی بات مت کیجئے جو قرآن و حدیث کے خلاف ہو. قرآن و حدیث کے خلاف ایسی بات, سب سے پہلا جو ہمارے پاس جو مشہور ہے, جو ہم ایسی بات ہمیشہ کرتے ہیں, ہم جب کہتے ہیں کہ خدا نے فرمایا, ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ خدا نے فرمایا, خدا نے فرمایا. یاد رکھیں علماء کے پاس اختلاف ہے لیکن خدا کا لفظ استعمال کرنا صحیح نہیں ہے. کیوں صحیح نہیں ہے؟ اللہ نے فرمایا وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها, تم اللہ کو اسی نام سے پکارو جو نام قرآن و حدیث میں آ کر ہے. خدا کا لفظ قرآن و حدیث میں کہیں بھی نہیں. اس کی بہترین تحقیق محمد مسعود عبدہ, ان کی جو کتاب ہے, ان کی کتاب کا نام ہی یہی ہے, تم اللہ کو خدا مت کہو, تم اللہ کو خدا مت کہو. انہوں نے کئی دلائل اس میں پیش کیے. یہ کتاب کیا ہے, 50 پر 1 صفحہ پر مشتمل ہے, بہت اچھی تحقیق ہے. انہوں نے سب سے پہلے فرمایا کہ خدا کا جو لفظ ہے یہ فارسی زبان کا لفظ ہے. یہ خدا کا جو لفظ ہے جہاں اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, وہیں خدا کا لفظ نعوذ باللہ شوہر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے فارسی زبان میں. خدا کا جو لفظ ہے نا شوہر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے فارسی زبان میں. اسی وجہ سے اس لفظ کا استعمال کرنا کیا ہے, صحیح نہیں. دوسری جو دلیل انہوں نے اپنی کتاب میں پیش کیا وہ یہ ہے کہ آج ہندوستان میں جو مشہور جو قوم ہے, زرتش ایک کافر قوم ہے, زرتش ایک کافر قوم ہے, وہ جس کی عبادت کرتے ہیں اس کا نام کیا ہے, خدا ہے. وہ جس کی, جیسا پارسی ہم کہتے ہیں, پارسی جو قوم کافروں میں پائی جاتی ہے, وہ جس کی عبادت کرتے ہیں اس کا نام کیا ہے, خدا ہے. ان کے پاس خدا کا تو وہی ہے جو پارشت, جو زرشت, جو کافر قوم ہے ان کے پاس جو ہے. اسی وجہ سے ہم خدا کا لفظ استعمال کرنے سے کیا ہے, بچنا چاہیے. فائدہ کیا ملے گا, فائدہ کیا ملے گا؟ ترمذی کی روایت, ہمارے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان الف لام میم پڑھتا ہے تو اسے کتنے نیکیاں, 30 نیکیاں ملیں گے. ہاں, قرآن میں جتنے بھی الفاظ ہیں ایک لفظ پہ آپ کو 10 نیکی ملے گی. قرآن میں اللہ کا نام کتنی مرتبہ ہے, 2700 مرتبہ ہے قرآن میں اللہ کا نام, 2700 مرتبہ. اگر کوئی ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے اس کے نام اعمال میں 40 نیکی لکھ دی جاتی ہے. اگر آپ خدا کہیں گے تو آپ کے نام اعمال میں کہاں سے آئیں گی 40 نیکیاں؟ اسی وجہ سے ہم کو چاہیے کہ ہم کیا کریں, خدا کا لفظ استعمال کرنے سے پرہیز کریں. بلکہ ہندوستان کے مشہور مفتی دکتور فضل الرحمان صاحب حافظہ اللہ نے, انہوں نے اپنے فتاوی میں ذکر کیا ہے, اللہ کے لیے خدا کا لفظ استعمال کرنے سے پرہیز کریں. دوسرا جو ہمارے پاس جو مشہور ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا. دیکھیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الدر المنزود میں, کہ امام شافعی کہتے ہیں کہ یکرہ ان یقول الرسول, تم پر مکروہ ہے کہ تم کہو کہ رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا. نہیں, اس طرح مت کہو, رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا نہیں. کیونکہ قرآن میں آپ دیکھیں گے ہمیشہ اللہ نے محمد الرسول اللہ فرمایا. جب ہم کہیں گے تو کیا کہیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس طرح کے لفظ ہم کو استعمال کرنا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہم کہتے ہیں کہ رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا. نہیں, ہم کہیں گے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا. یعنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس طرح کا لفظ ہم کو کیا ہے استعمال کرنا ہے. تیسری جو غلطی ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم قرآن پڑھنے کے بعد ہم کیا کہتے ہیں, صدق اللہ العظیم. دیکھیے صدق اللہ العظیم, کیا یہ پڑھنا جائز ہے؟ دیکھیں گے ابو زید رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے بدع القراء,
ये किताब ऐसी है जिसमें उन्होंने कारियों के पास जो बिदातें पाई जाती है उसको इन्होंने इस किताब में जमा किया है। उसमें उन्होंने फरमाया कि सदकल्लाहुल अज़ीम, ये कहना क्या है, जायज़ नहीं है, क्योंकि सहाबा ने भी कभी भी इस तरह नहीं कहा, हमारे नबी भी कभी भी सदकल्लाहुल अज़ीम नहीं पढ़े। तो इसी वजह से हमारे लिए जो सुन्नत है वो है कि नबी की सुन्नत है। हमारे नबी सहाबा किसी ने भी क्या है सदकल्लाहुल अज़ीम का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करे। इस वजह से हमको भी क्या ही है कि सदकल्लाहुल अज़ीम का लफ्ज़ क्या है इस्तेमाल ना करें। इसी तरह तीसरी जो गलती है, चौथी जो गलती है, वो हमारे माशरे में क्या होता है, कब हम किसी से गुस्सा हो जाते हैं, कभी तो बाप क्या होता है कभी बेटे से गुस्सा होता है, नऊज़ु बिल्लाह ये कहता है कि तू गधा है, नऊज़ु बिल्लाह तू हैवान है, नऊज़ु बिल्लाह हम गुस्से में क्या कहते हैं, सामने वाले कहते हैं कि तू जानवर है, नऊज़ु बिल्लाह से क्या होगा, एक लफ्ज़ है ना, अगर आप सिर्फ एक लफ्ज़ से आपको डबल हराम का गुनाह मिलेगा, याद रखें। कैसे? इमाम नौवी रहमतुल्लाहि अलैहि ने अल-अज़कार में जिक्र करते हैं कि अगर कोई मुसलमान किसी शख्स को गुस्से में कहता है कि तू हैवान है तो सबसे पहले उसे दो हराम का गुनाह मिलेगा। एक, वला तनाबज़ु बिल अल्क़ाब, बुरे अल्क़ाब से पुकारना, ये क्या शरीयत में हराम है, ये पहला हराम है। दूसरा, आपने अशरफुल मखलूक़ात जैसे इंसान को आपने कहा कि तू हैवान है, नऊज़ु बिल्लाह। इसी वजह से हम जब गुस्से में होते हैं बच्चों को दुआ देना चाहिए, बच्चों को क्या है, हम बच्चे के अतअल्लाहु उमरक, अल्लाह आपकी उम्मत ज़्यादती फरमाए, अल्लाह आपको उम्मत का इमाम बनाए, इस तरह हम क्या है गुस्से में बच्चों को क्या है दुआ देना चाहिए। पांचवी जो गलती है, हम क्या करते हैं गुस्से के वक्त, हम कहते हैं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कई लोग गुस्से में कोई बिजनेस में कोई नुकसान हुआ, हम कहते हैं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जायज़ नहीं, याद रखें जायज़ नहीं। ऐसा कि आप देखेंगे इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाहि अलैह ने मिन्हाजुस सुन्ना में जिक्र किया है कि मुसीबत के वक्त ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना जायज़ नहीं है, लेकिन क्या पढ़ना चाहिए, अल्लाह ने फरमाया الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, मुसीबत के वक्त हम पढ़ेंगे कि انا لله وانا اليه راجعون, ये हमको हदीस में सिखाया गया है, कुरान में सिखाया गया है। लेकिन ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये आपको मुसीबत के वक्त पढ़ने वाला कलिमा नहीं है, बल्कि अगर आप एक मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ेंगे, हमारे नबी ने फरमाया कि कंज़ुम मिन कुनूज़िल जन्ना, उसे जन्नत का एक खजाना उसके नाम अमाल में लिख दी जाएगी। अगर आप हजार बार पढ़ेंगे हजार खजाना आपके नाम अमाल में मिल जाएंगे। एक और हदीस में आता है कि सही जामे में बाबुम मिन अबवाबिल जन्ना, अगर कोई ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह जितना ज़्यादा पढ़ेगा जन्नत में ख़ास दरवाज़ा होगा जिस दरवाजे का नाम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है। अगर कोई शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ज़्यादा पढ़ता है उसे वो जन्नत से वो दरवाजे से वो दाखिल होगा। यानी कि मुसीबत के वक्त हमको इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हमको पढ़ना चाहिए। यही बाज़ लोग कहते हैं कि ला हौल ला हौल, ये भी जायज़ नहीं, क्योंकि कुरान और हदीस में सही भी आप देखेंगे कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सिर्फ यही आपको मिलेगा, ला हौला वला कुव्वता यही आपको क्या है मिलेगा। एक और जो गलती है वो बहुत ज़्यादा आज होती है, वो ये है कि जैसा कि हमारे नबी ने खुद फरमाया सही बुखारी के अंदर ला यकुल अहदुकुम अल्लाहुम्मा अग़फिर ली इन शित, अल्लाह ताला तू चाहे तो मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली इन शित, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी इन शित, अल्लाह ताला तू चाहे तो मेरे रिज़्क में क्या है परवान चढ़ा दे, मेरे ज़्यादा से ज़्यादा रिज़्क दे, अल्लाह ताला तू चाहे तो मुझ पर रहम फरमा, ये जायज़ नहीं। हमारे नबी ने खुद फरमाया कि ला यकुल अहदुकुम अल्लाहुम्मा अग़फिर ली इन शित, तुम में से कोई हरगिज़ ये ना कहे अल्लाह ताला तू चाहे तो ये दुआ कबूल फरमा, तू चाहे तो मुझे रिज़्क दे दे, तू चाहे तो मेरे माल में बरकत दे दे, नहीं। अगर कोई इस तरह कहता है कि अल्लाह ताला तू चाहे तो मुझे सेहत दे दे, हो सकता है कि उसे सेहत ना मिले, अल्लाह ताला तू चाहे तो मुझे मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा, हो सकता है कि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ नहीं करेगा। लेकिन अगर कोई मुसलमान सिर्फ इतना कहता है अल्लाह ताला तू मेरी गुनाहों को माफ़ फरमा, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा। दलील सिलसिला तो हदीस सही हदीस नंबर 3330 पर चे हमारे नबी ने फरमाया मन क़ाल अल्लाहुम्मा अग़फिर ली, अगर आप सिर्फ ये कहेंगे कि अल्लाह ताला तू मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा, अल्लाह ताला कहता है कि क़द फ़अलत,
मैं तेरे गुनाहों को माफ़ कर दें। अगर आप कहते हैं कि अल्लाहुम्मरहमनी, ए अल्लाह ताला तू मुझ पर रहम फरमा, तो अल्लाह ताला कहता है कि कद फाल, मैंने तुझ पर रहम कर दिया। यानी कि आप ये नहीं कहना चाहिए कि मुझे चाहे तो मुझ पर रहम फरमा, चाहे तो मुझे रिज़्क दे दे, नहीं, क्योंकि हमारे नबी ने फरमाया उदउल्लाह व अंतुम मुकिनून बिल इजाबा, जब आप दुआ करेंगे तो यकीन के साथ दुआ करो, यानी कि दुआ कबूल होने वाली, ऐसी दुआ करो। इसी वजह से हमारे नबी ने फरमाया बुखारी की रिवायत में वलयअज़िमिल मसअला, जब आप मांगेंगे तो ये कन्फर्म रख के मांगो कि आपको वो चीज़ मिलने वाली है, कन्फर्म रख के मांगो, अल्लाह से यकीन रखो। لو انكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماسا وتروح بطانا, ये जो परिंदा है वो यकीन रखता है, अल्लाह पर भरोसा है, खाली पेट निकलता है पिंजरे से, अल्लाह ताला उसे भरती पेट का है रात को लौटाता है। क्यों? यकीन, हम यकीन के साथ दुआ करें, अल्लाह ताला क्या है हमारी दुआ कबूल करेगा। एक और जो गलती है, हम कहते हैं कि मुसीबत में अल्लाह अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, जायज़ नहीं। सूफियों का जिक्र कुरान और हदीस में कहीं भी अल्लाह अल्लाह करके जिक्र नहीं है, जैसा कि हिंदुस्तान के मशहूर मुफस्सिर सिद्दीक़ हसन खान रहमतुल्लाह ने जिक्र किया है, सहाबा कभी भी अल्लाह अल्लाह का जिक्र नहीं करते थे, हमारे नबी कभी भी अल्लाह अल्लाह का जिक्र नहीं करते थे, सलफ़ सालिहीन कभी भी अल्लाह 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 का जिक्र नहीं करते। लेकिन कैसे करना चाहिए? सुबहान अल्लाह पढ़िए, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़िए, अल्लाहु अकबर पढ़िए। अगर आप सुबहान अल्लाह कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, जैसा कि हमारे नबी ने फरमाया सिलसिले तो हदीस सही हदीस नंबर 3330 पर छः, अगर कोई कहता है कि मन क़ाल अल्हम्दुलिल्लाह, अगर कोई कहता है कि अल्लाह ही की तारीफ है, अल्लाह उसके जवाब में कहता है कि कद सदख, तूने सच फरमाया। यानी कि हमको चाहिए कि हम क्या करें, अल्लाह के बजाय का सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का क्या है, जिक्र का इस्तेमाल करें। इसी तरह एक और जो गलती हमारे माशरे में बच्चों में पाई जाती है वो ये है कि हम कहते हैं कि माँ की कसम, बाप की कसम, चेहरे की कसम, नऊज़ु बिल्लाह, शिर्क है, याद रखें, ये शिर्क है, नऊज़ु बिल्लाह, ये बच्चों के अंदर पाई जाती है। आप अपने बच्चों को बताइए, क्योंकि हमारे नबी ने फरमाया कि मन हलफ बिग़ैरिल्लाह फ़क़द अशरक, अगर आपको कसम खाना है तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की कसम खाना है, सर की कसम नहीं, पैर की कसम नहीं, माँ की कसम नहीं, बाप की कसम नहीं। अगर कोई शख्स अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाता है वो क्या है, शिर्क करता है। उसका कफ़ारा क्या होगा? सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक फकफ़ारतुहु फ़क़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह, उसे चाहिए कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह का कलिमा पढ़े। दोबारा वो क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के क्या है, इस्लाम में दाखिल। यानी कि हमको चाहिए कि हम बच्चों को सिखाए कि मामूली कलिमा है, बाप की कसम माँ की कसम, ये क्या है, शिर्क के अल्फाज है। इसी तरह एक और जो लफ्ज़ है जो हमारे माशरे में पाई जाती है वो ये है कि जब हम दरूद पढ़ते हैं तो दरूद में क्या करते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना। सय्यदिना का जो लफ्ज़ है किसी हदीस में नहीं पाई जाती है। आप बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, हाकिम, बैहक़ी, दारिमी, मुसनद अहमद, किसी हदीस में क्या है, सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं। आप देखेंगे अलफजलुल मुबीन में जलालुद्दीन अलकासिमी ने, अब इमाम इब्न हजर रहमहुल्लाह से फतवा पूछा गया, इमाम इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमहुल्लाह जो सही बुखारी के शराह उन्होंने किए, जब उनसे पूछा गया कि क्या हम दरूद में सय्यदिना का लफ्ज़ पढ़ सकते हैं, तो इमाम इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कुरान और हदीस में कहीं भी सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है दरूद में, कहीं भी नहीं है। दरूद के मुतालिक कई अल्फाज आकर, 20 पर 2 अहादीस दरूद के मुतालिक मुख्तलिफ अल्फाज से आकर हैं, कहीं भी सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं दरूद के मुतालिक हदीस, उसमें सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है। अली रज़ी अल्लाह अन्हु दरूद के मुतालिक हदीस जिक्र करते हैं लेकिन उसमें सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है। अबू मसूद अल अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु दरूद के मुतालिक हदीस जिक्र करते हैं लेकिन उसमें सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है। बुरैदा रज़ी अल्लाह अन्हा दरूद के मुतालिक हदीस जिक्र करते हैं लेकिन उसमें सय्यदिना का लफ्ज़ नहीं है। काब रज़ी अल्लाह अन्हु, ज़ैद बिन खारिजा रज़ी अल्लाह अन्हु, कई लोगों ने दरूद के मुतालिक हदीस जिक्र की, कभी भी उन्होंने सय्यदिना का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। जब हम दरूद पढ़ेंगे हम कहेंगे कि अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला, सय्यदिना का लफ्ज़ क्या है कुरान और हदीस में कहीं भी नहीं, याद रखें दरूद में। ये जो गलती हमारे पास पाई जाती है। इसी तरह एक और जो गलती है वो ये है कि हम नाम रखते हैं सत्तार, अब्दुल सत्तार, अब्दुल सत्तार कई लोग नाम रखते हैं। याद रखें कि सत्तार ये अल्लाह के नामों में से नहीं है, सत्तार ये अल्लाह के नामों में से नहीं है।
बल्कि मुसनद अहमद की रिवायत के मुताबिक इन्नल्लाहा हय्युन सित्तीर, अल्लाह ताला का नाम सित्तीर है ना कि सत्तार। अल्लाह का नाम क्या है? सित्तीर है, सत्तार नहीं। तो इसी वजह से जब हम नाम रखेंगे अब्दुस सित्तीर रखेंगे ना कि सत्तार। अब्दुस सत्तार क्या है, ये नाम रखना क्या है सही नहीं है, याद रखें। और इसी तरह एक और जो गलती हमारे माशरे में पाई जाती है वो हम कहते हैं कि इज़राइल अलैहिस्सलाम, इज़राइल अलैहिस्सलाम। देखिए कि फरिश्तों का जो नाम है मशहूर है कुरान और हदीस में, इज़राइल अलैहिस्सलाम ये कोई फरिश्ते नहीं है, ये किसी फरिश्ते का नाम नहीं है, लोगों ने घड़ लिया है, इसे याद रखें। इसी वजह से इमाम मनावी ने फैज़ुल क़दीर में जिक्र करते हैं कि ला यस्मुत, ये जो है ना इज़राइल, ऐसे कोई फरिश्ता नहीं है कहीं भी, इज़राइल के नाम से ऐसे कोई फरिश्ता नहीं है। हाँ, मौत का जो फरिश्ता है मलकुल मौत है जो कुरान और हदीस में जिक्र है, लेकिन इज़राइल के नाम से क्या है कोई फरिश्ता नहीं है। और इसी तरह हमारे माशरे में एक और जो गलती पाई जाती है, हम कहते हैं कि सुबहान अल्लाह का जो लफ्ज़ है, हम कहते हैं कि या सुबहान सुबहान सुबहान, ये कोई जिक्र नहीं है, ये कोई जिक्र नहीं, याद रखें। अगर आप जिक्र करना चाहते हैं तो आप कहो कि सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। हमारे नबी ने फरमाया कि मन قال सुबहान अल्लाह قال الله صدقت, अगर कोई मुसलमान ये कहता है कि सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला कहता है कि उस बंदे ने सच फरमाया। अगर आप सिर्फ सुबहान कहेंगे ना आपको सवाब मिलेगा ना ही अल्लाह आपकी इस कलिमे का जवाब देगा। इसी वजह से जब हम कलिमा कहेंगे कि हम कहेंगे कि सुबहान अल्लाह का लफ्ज़ क्या है, हमको इस्तेमाल करना पड़ेगा। एक और जो सबसे बड़ी गलती हमारे माशरे में पाई जाती है अकीदे के मुतालिक, ऐसे अल्फाज याद रखे अकीदे के मुतालिक, जब आप कोई बात करते हैं सोच समझ के बात कीजिए। अकीदे के मुतालिक एक मुसलमान काफिर हो जाता है नऊज़ु बिल्लाह, अकीदे के मुतालिक बहुत बड़ी गलती, याद रखे। अगर कोई शख्स ये कहता है कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात से हर जगह मौजूद है, कहता है कि अल्लाह ताला अर्श में भी है और अल्लाह ताला ज़मीन में भी है, अल्लाह ताला वहां भी है यहां भी है, देखिए ये शिर्क का कलिमा है। इसी वजह से इमाम इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह जो मशहूर क्या है मुहद्दिस हैं, उनकी हदीस की किताब है, उन्होंने अपनी किताब तौहीद में फरमाते हैं अगर कोई मुसलमान ये अकीदा रखता है अल्लाह ताला आसमान में भी है, अगर कोई मुसलमान ये कहता है कि अल्लाह ताला ज़मीन में भी मौजूद है, अगर उसका इंतकाल हो जाए वला युदफ़नु फ़ी मक़ाबिर अहलिल इस्लाम, वो मुसलमानों के कब्रस्तान में उसको दाखिल नहीं किया जाएगा, क्या किया जाएगा? तो इमाम इब्न खुज़ैमा फरमाते हैं कि वह युदनी फ़िल मज़बला, उसे कचरे में क्या है दाखिल कर दिया जाएगा। यानी कि हमारा अकीदा जो होना चाहिए वो ये कि अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह ताला कहाँ है? अर्श पर है, उसका इल्म हर जगह है, उसका इल्म क्या है हर जगह है। अल्लाह ने फरमाया वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यअलमुहा, दरख्त से जो पत्ता गिरता है अल्लाह उसको भी जानता है। अल्लाह ने यह नहीं फरमाया कि मैं मौजूद हूँ, अल्लाह ने फरमाता है कि मैं इसको जानता हूँ। देखिए इसी वजह से जो लोग मामूली कलिमा है हम कहते हैं कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, शिरकिया कलिमा है। हम कहेंगे कि अल्लाह ताला अर्श पर है, उसका इल्म क्या है हर जगह है। ये जो चंद कलिमात हैं जो क्या है हर मुसलमान को क्या इससे बचना चाहिए। एक और जो कलिमा है हम कहते हैं कि अब्दुल जलील, ये जलील क्या है? अल्लाह के नामों में से नहीं, अल्लाह के नामों में से जलील नहीं, अल्लाह के नामों में से क्या है? यादल जलाली वल इकराम, जुल जलाली वल इकराम, ये अल्लाह के नाम, लेकिन जलील अल्लाह के नामों में से नहीं है। अब्दुल जलील नाम रखने से क्या है नहीं रखना चाहिए, याद रखें। यानी कि बाद ऐसे अल्फाज, हम खुतबे का मकसद यही है कि बाद ऐसे अल्फाज हमारे माशरे में मशहूर हैं जबकि शरीयत के वो खिलाफ हैं, कुरान और हदीस के वो खिलाफ हैं। सबसे पहला अल्लाह को खुदा बोलना, क्योंकि अल्लाह को खुदा बोलना क्या है सही नहीं है, क्योंकि ख़ास तौर पर एक काफिर कौम जो हमारे पास पाई जाती है जो क्या है ज़रतश्त के नाम से, उनका जो जिसे वो इबादत करते हैं उसका इलाह का नाम क्या है वो खुदा रखते हैं, और खुदा का एक और मानी क्या है शोहर है। खुतबे का खुलासा यह है कि दूसरा यह है कि जो हम कहते हैं कि रसूल ने फरमाया नहीं, अगर आप कहना चाहती हैं तो आप कहो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस तरह का लफ्ज़ हमको इस्तेमाल करना चाहिए। तीसरी जो गलती हमारे माशरे में पाई जाती है वो ये है कि सदकल्लाहुल अज़ीम, ये कुरान और हदीस में कहीं भी साबित नहीं है। इसी वजह से बकर अबू ज़ैद रहमतुल्लाह फरमाती है कि बिदअ, ये चीज़ क्या है? बिदअत है जो अवाम में राइज हो चुकी है,
चौथी जो गलती हमारे माशरे में पाई जाती है, हम गुस्से में सामने वाले को कहते हैं कि तू जानवर है, नऊदुबिल्ला, तू नऊदुबिल्ला। अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान को जानवर कहता है, किसी मुसलमान को गधा कहता है कि नऊदुबिल्ला, उसे डबल हराम का क्या है गुना मिलेगा, जैसा कि मैंने फरमाया। और उसी वजह से एक और जो कलिमा है, हम जो क्या है मुसीबत के वक्त हम कहते हैं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, जबकि इमाम ने तैमिया रहमहुल्लाह ने मिनहाजुस सुन्ना में जिक्र किया है कि मुसीबत के वक्त ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि मुसीबत के वक्त الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, हम انا لله وانا اليه راجعون का क्या है कलिमा इस्तेमाल करेंगे। एक और जो गलती है वो ये है कि हम कहते हैं कि अल्लाह ताला तू चाहे तो मेरे गुनाहों को माफ फरमा, अल्लाह ताला तू चाहे तो मेरे रिज़्क़ में बरकत दे दे, तू चाहे तो ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना जायज़ नहीं। खुद हमारे नबी ने फरमाया बुखारी की रिवायत में, ला यकुल अहदुकुम अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली इन शित, ला यकुल अहदुकुम अल्लाहुम्मा रहमनी इन शित, ला यकुल अहदुकुम अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी इन शित, तुम में से कोई हरगिज़ हरगिज़ ये ना कहे अल्लाह ताला तू चाहे तो मुझे रिज़्क़ दे दे, नहीं, लेकिन हम मांगेंगे अल्लाह ताला तू मुझे रिज़्क़ दे दे, अल्लाह ताला तू मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। इस तरह हमको क्या है इस्तेमाल करना चाहिए, तू चाहे तो मुझे परवान चढ़ा दे, तू चाहे तो मुझे सेहत दे दे, तू चाहे तो मुझे खुशखबरी, तू चाहे तो मुझे खूबसूरत दे दे, नहीं, आप कहेंगे कि अल्लाह ताला तू मुझे खूबसूरती दे दे, अल्लाह ताला तू मुझे माल दे दे, अल्लाह ताला तू मुझे दीन की समझ दे दे। इस तरह का लफ्ज़ क्या है हमको इस्तेमाल करना चाहिए, जैसा कि सिलसिला तो हदीस सहीह से मालूम होता है, एक हदीस नंबर 336 में कि हमारे नबी ने फरमाया कि जब तुम दुआ करो तुम कहोगे अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा। एक और जो गलती है हम कहते हैं कि ला हौल, जायज़ नहीं। कुरान और हदीस में तमाम अहदीस आप उठा देख लीजिए, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये पूरा कलिमा आपको पढ़ना चाहिए। इसी तरह एक और जो गलती है हम कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये कोई जिक्र नहीं, ये सूफियों का जिक्र है, ये सूफियों का जिक्र है, जबकि कुरान और हदीस में जहां भी आप देखेंगे अल्लाह के साथ अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, वल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, यही कलिमा है। हम सिर्फ अल्लाह अल्लाह कहना क्या है ये जायज नहीं है। एक और जो हमारे बच्चों में पाई जाती है वो है कि माँ की कसम, बाप की कसम, यहाँ पकड़ के कसम खाते हैं, कभी क्या है सर का कसम खाते हैं, सब शिरक है, याद रखें। हम अपने बच्चों को सिखाना चाहिए, हम कहें कि किस तरह करना शिरक है, अगर आप कसम खाना चाहते हैं तो आप कहो कि अल्लाह की कसम है, अल्लाह की कसम, इस तरह का लफ्ज़ क्या है हमको इस्तेमाल करना चाहिए। एक और जो गलती है हमारे माशरे में पाई जाती है वो ये है कि इज़राइल का लफ्ज़ इस्तेमाल करना फरिश्तों के लिए, कोई फरिश्ता इज़राइल के नाम से नहीं है, जैसा कि इमाम मनावी ने फैज़ुल ख़दीर में जिक्र किया है, और उसी तरह अलजलील ये अल्लाह के नामों में से नहीं है, अल्लाह के नामों में से अलजलील भी नहीं है, ना ही सत्तार अल्लाह के नामों में से है, ये दोनों नाम क्या है अब्दुल सत्तार अब्दुल जलील, ये अल्लाह के नामों में से नहीं है, बल्कि सित्तीर ये अल्लाह के नामों में से है, जैसा कि मुस्तद अहमद की रिवायत में मालूम होता है। और इसी तरह हम जब दरूद पढ़ते हैं हम कहते हैं कि सैयदिना अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना, किसी हदीस में नहीं है, याद रखे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना का लफ्ज़ नहीं है, सैयदिना नहीं। आप दरूद में तशहुद में दरूद पढ़ते हैं तब भी ना पढ़े सैयदिना, कभी भी ना पढ़े, पढ़ेंगे तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना नहीं पढ़ना चाहिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला मोहम्मद ये पढ़ना चाहिए। इसी तरह एक और जो गलती है वो ये है कि हम कहते हैं कि सुबहान सुबहान सुबहान, ये कोई जिक्र नहीं है, अगर आप करना चाहते हैं कि सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, क्या इस तरह क्या है हमको जिक्र करना चाहिए। और एक और जो गलती है हमारे माशरे में पाई जाती है वो ये है कि जुम्मा मुबारक कहना, जुम्मा मुबारक भी क्या है ये बिदात है, जैसा कि शेख सालेह फौजान हफिज़ुल्लाह सऊदी अरब के मुफ्ती हैं, उनकी जो किताब है मजल्लतुद दावतुल इस्लामिया, उसके जो फतवा में उसमें इस किताब में शेख का फतवा नकल किया गया है कि जुम्मा मुबारक कहना ये क्या शरीयत में जायज़ नहीं है, ये भी जो लफ्ज़ है शरीयत के खिलाफ है। मुबारकबाद ईद में देंगे क्यों, साबित है सहाबा से, जैसा कि इमाम हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सहाबा आपस में ईद की मुनासबत से एक दूसरे को मुबारकबाद दिया करते थे, लेकिन जुम्मे की मुनासबत से सहाबा आपस में एक दूसरे को ईद की जुम्मे की मुबारकबाद नहीं दिया करते हैं। इसी वजह से जुम्मा मुबारक कहना, व्हाट्सएप फेसबुक में भेजना, ये सब क्या है जायज़ नहीं है। अगर कोई मुसलमान फेसबुक में आता है जुम्मा मुबारक उसे लाइक करता है, ये भी जायज़ नहीं है। क्यों, अल्लाह ने फरमाया कि वला तअवनु वलल इस्म वल उदवान, तुम गुनाह में किसी की मदद ना करो, ये तो गुनाह से बढ़कर बिदात है जुम्मा मुबारक कहना। इसी वजह से क्या है कई अल्फाज हैं जो क्या है हमको बचना चाहिए कि जिसे क्या है एक मुसलमान जब बोले तो सच बोले सही बोले। किसी शायर कहता है बात हीरा है बात मोती है, बात हीरा है बात मोती है, बात हज़ारों की लाज होती है,
बात हर बात को नहीं कहते, बात मुश्किल से बात होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह ताला हम तमाम को सही बोल बोलने की तौफीक अता फरमा। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।